एक जंगल में एक बहुत ही शरारती बंदर रहता था। उसका नाम था मोंटू। बेंडर को मजाक करना बहुत पसंद था। कभी वह शेर की दहाड़ की नकल करता, तो कभी हाथी की चाल की नकल। चमकता टोपी जो मुझे पहनेगा वो अदृश्य हो जाएगा। अदृश्य मुझे आजमा कर देखना होगा। बेंडर ने तुरंत टोपी पहन ली। वह सबको दिखाई देना बंद हो गया। अरे बेंडर गायब हो गया। जादू की टोपी। अब क्या था? मोंटू बेंडर ने शेर की पूंछ खींची। अरे ये किसने किया? पूरा जंगल डर गया। लेकिन तभी मोंटू बंदर हंसते हंसते गिर पड़ा और टोपी उसके सिर से उतर गई। अरे ये तो मोंटू बंदर है। तू तो